सभी को नमस्कार। मैं वैद्य आलोक तिवारी। साथियों, आज बहुत अधिक सर्दियों में परेशान करने वाली खांसी के विषय में चर्चा करेंगे। अगर बहुत अधिक खांसी आ रही है, बच्चा है अगर, तो बच्चे के लिए अलग ट्रीटमेंट है, बड़ों के लिए दवा वही है, बस मात्रा का थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा। अगर बहुत अधिक खांसी आ रही है, सर्दी जुकाम भी है, तो उसके लिए हमारे घर में बहुत ही उत्तम औषधि है अदरक। लेने का तरीका बहुत साधारण है। अगर बच्चा है, 10 साल से कम उम्र का कोई बच्चा है, तो 1 चम्मच अदरक का रस निकालें। 1 चम्मच अदरक का रस हल्का सा गुनगुना करके और 1 चम्मच उसमें देसी शहद, जो देसी मक्खी का शहद होता है, छोटी मक्खी का, वो शहद मिला के, गरम नहीं करना है, अदरक को गुनगुना करना है। और फिर 1 चम्मच शहद मिला के खूब अच्छे से और उंगली से धीरे धीरे बच्चे को चटाना है। एक बार सुबह, एक बार शाम को, खाली पेट, और उसके थोड़ी देर बाद तक कुछ भी खिलाना पिलाना नहीं। अगर किसी बड़े को खांसी की तकलीफ है तो शहद की मात्रा इसमें बढ़ा देनी है। जैसे शहद की मात्रा हो जाएगी 3 चम्मच के लगभग, 2-3 चम्मच। 3 चम्मच शहद में 1 से 1.5 चम्मच अदरक का रस निकाल के और अदरक के रस को थोड़ा गुनगुना करके और उसमें फिर शहद मिला के उसको उंगली से धीरे धीरे चाटना है। एक बार ऐसे पीना नहीं है, उंगली से ऐसे धीरे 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 धीरे, जितना देर में चाटेंगे लार के साथ, जितना मिल के अंदर जाएगा उतना ही अधिक फायदा करेगा। पहली खुराक में ही असर दिखना शुरू हो जाएगा। बहुत बढ़िया इसका परिणाम है, सभी लोग जरूर प्रयोग करें। और एक प्रयोग बता रहा हूँ छोटा सा। अगर बाई चांस शहद उपलब्ध, अदरक उपलब्ध नहीं है, तो छोटे बच्चे अगर हैं, उम्र में छोटे बच्चे हैं 10 साल से कम, तो उनको 1 कली लहसुन को आग में जला के और उसकी राख बना लें। उस राख को पीस कर फिर 1 चम्मच शहद में उसको मिला के फिर धीरे धीरे बच्चे को चटाना है। और अगर किसी बड़े को खांसी की समस्या है तो लहसुन की कली जो है 3 से 5 लेनी है। 3 से 5 लहसुन की कली को आग में पूरी तरह से जला के और उसका राख बना लेना है। राख को 3 चम्मच, 2.5-3 चम्मच शहद में खूब अच्छे से मिला के और उंगली से धीरे धीरे 20-25 मिनट में उसको चाटना है। सुबह और शाम खाली पेट, उसके थोड़ी देर बाद तक कुछ भी खाना पीना नहीं। केवल पहले दूसरे खुराक से ही असर दिखना शुरू हो जाएगा। सर्दी में भी बहुत बढ़िया काम करेगा ये, और खांसी में तो एकदम रामबाण है। पहले दिन से ही आपको खांसी में आराम मिलना शुरू हो जाएगा। बहुत ही चमत्कारिक प्रयोग है। सभी लोग इस समय, जो भी खांसी, चूँकि इस समय बहुत अधिक हो रही है लोगों को, इसलिए इस पे आज वीडियो बना रहा हूँ। सभी लोग इसको आजमाएं और जो भी आपका परिणाम मिलता है उसको वीडियो पे कमेंट जरूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी को नमस्कार।